अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ तुम ठीक होंगे। ये देखें, ये दोस्त मेरे हैं और कज़न भी है, इसमें साथ है। हम आज जा रहे हैं सैर करने के लिए, तो आप भी साथ हम लेके चलेंगे और आप भी देखेंगे हम क्या क्या कर रहे हैं। जा रहे हैं स्टेशन में इधर कोई पिक लेंगे, कुछ टिकटॉक वगैरह बनाएंगे और आपको साथ दिखाते रहेंगे हम क्या कर रहे हैं। तो आप बस देखते रहें। हम कूदने लगे। ये देखें, ओ चलो यार, एक वेट चक लिए। ये कोई यार चलो यहाँ पर जाए। ये देखें, ये साथ जा रहा है। इंशाल्लाह आपको लाइव दिखाते रहेंगे, हम क्या क्या कर रहे हैं। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। ये देखें, पटरी अभी इस्तेमाल के काबल में है। ये देखिए गवर्नमेंट का कमाल कितना बड़ा हुआ है। ये बहुत ज़्यादा आज़ादी है, तो इसको चाहिए इस्तेमाल में ज़्यादा होना चाहिए। ये हम सर्वे करने आए हुए हैं, तो इंशाल्लाह अच्छी तरह सर्वे करेंगे इनका और आपको लाइव दिखाते रहेंगे। ये देखें, इधर मजदूर वगैरह लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं, इनका सर्वे करेंगे। ये देखें, ये मजदूर वगैरह काम पे लगे हुए हैं। ये देखें, आ रहे हैं, हम सर्वे कर रहे हैं इंशाल्लाह, तो बस आप देखते रहें। ये देखें, अब इधर हम गुजरने लगे हैं, तो ये देख सकते हैं अभी ये ट्रेन रेडी है, तो ये जाने के लिए रेडी है। ये देख सकते हैं।